दोस्तों, लखनऊआ डॉक्टर बना हुआ कुत्ते का ब्लड निकाल रहा होता है और गाय ब्लड निकाले ही वाला होता है तो कलुआ शर्मीली के कपड़ों में दिख जाता है। तो लखनऊआ शर्मीली की ओर भागता है तो गोबर से पैर फिसल जाता है तो शर्मीली के कपड़े फट जाते हैं। तो शर्मीली एक चाटा मारती है तो ये दूल्हे राजा को करंट लग रहा होता है तो रहीम चाचा डंडा मार देते हैं और दूल्हे राजा गिर जाते हैं। तो लखनऊआ कुत्ते वाला इंजेक्शन दूल्हे राजा को दे देता है तो दूल्हे राजा कुत्ते की तरह भौंकने लगते हैं और पंडित जी के दाढ़ी कपड़े फाड़ देते हैं तो सभी दूल्हे राजा को बहुत मारते हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें।